हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल स्मार्टर एवरीडे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे हमारा जो सीलिंग फैन है, वो फैन जो है वो नहीं घूम रहा है। स्टार्टिंग में साउंड हो के बंद हो जाता है, नहीं घूम रहा है। उसमें क्या प्रॉब्लम है, कैसे ठीक करते हैं, पूरा वीडियो में जानकारी दिया गया है। आप लोग देखिए। फैन का रोटर को किस तरफ से साफ़ करते हैं देखिए। और फैन का जो शाफ्ट है उसको किस तरफ से पंचिंग करते हैं देखिए।